आपको पता होना चाहिए कि किसी भी प्रकार की मरकरी को आप हवाई जहाज में नहीं ले जा सकते, चाहे फिर ये पुराने वाले थर्मामीटर ही क्यों ना हो, क्योंकि इसके अंदर भी मरकरी होता है। देखिए, मरकरी एकमात्र ऐसा मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर भी लिक्विड फॉर्म में होता है। इसके अलावा मरकरी अपने अंदर कई सारे मेटल को समा सकता है। अब मान लीजिए कि आप मरकरी को हवाई जहाज में ले जाते हैं और किसी वजह से यह नीचे गिर जाता है। अब क्योंकि हवाई जहाज लगभग 80% एल्यूमिनियम से बना होता है, इसलिए जैसे ही मरकरी और एल्यूमिनियम आपस में मिलेंगे तो रिएक्ट करना शुरू करेंगे और ये रिएक्शन हवाई जहाज को खोखला बना देगा, जिस वजह से कोई बड़ी दुर्घटना भी हो सकती है।